दोस्तों, भिखारिस्तान यानी कि पाकिस्तान की एक बार फिर से इंटरनेशनल बेइज्जती हो चुकी है। 9 मार्च 2022 का वो दिन तो आप सभी के याद ही होगा जब भारत की एक ब्रह्मोस मिसाइल मिस फायर होकर पाकिस्तान के मियां चानू के इलाके में जाकर गिर गई थी। उसके बाद पाकिस्तान ने कई इंटरनेशनल फोरम के सामने ये बोला था कि भारत की मिसाइल पूरी तरीके से अनसेफ है और अगर उस समय भारत की ब्रह्मोस मिसाइल में न्यूक्लियर वॉरहेड लगा होता तो भारत और पाकिस्तान के बीच परमाणु जंग शुरू हो जाती। लेकिन भारत ने अपनी गलती मानते हुए अपने 3 ऑफिसर्स को जॉब से भी निकाल दिया था। उसके बाद पाकिस्तान ने इस मुद्दे को IAEA के सामने उठाया और पाकिस्तान ने इंटरनेशनल एटॉमिक एजेंसी को ये बोला कि आप भारत के न्यूक्लियर वेपन को चेक कीजिए कि ये सेफ है या नहीं। और आज IAEA ने ये बात पूरी तरीके से क्लियर कर दी है कि भारत के न्यूक्लियर वेपन पूरी तरीके से सेफ है, जिससे भिखारिस्तान की इंटरनेशनल बेइज्जती हो चुकी